हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं सर। तो दोस्तों, आज हमने बनाई है एक फ़ैन की मदद से कार, जिसको बनाना बहुत ही आसान है। तो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें, ताकि मज़ीद इंटरेस्टिंग वीडियोस आप तक पहुंच सकें। तो दोस्तों, आज का लकी कमेंट शामिल करेंगे। तो भाई ने कमेंट किया है, वेरी नाइस भाईजान। तो यार, बहुत अच्छा कमेंट है यार, थैंक यू सो मच। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट करें। आने वाली वीडियो के अंदर आपका कमेंट भी शामिल किया जाएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।